All right. Hi everyone, good evening. My name is Ashish and welcome to PD Peers. How are you all? How was your day? Hope it was fine, you had fun, you did practice and you enjoyed the rainy weather. So I'll be waiting for you. I'll be checking if our audio is fine. Agar apni audio sahi hai, I'll be looking at those things. If our audio is fine. Yes, it is. Everything is fine. All right, guys, I'll be looking for the students to join in, then after we'll be starting it off. Till then, I'll be sharing few things which can be helpful for anybody who is watching this video before going to their exam. Hi Ramneet, how are you? Good evening. So I'll be sharing some insights for the students to do before going to their exams. First, if you are going with 8 words or full read alouds, just focus on one thing. Do not get fumbled between two. दो के बीच में fumble मत तो आपने अगर read aloud पूरा करना है तो पूरा करो. अगर आपने 8 words करना है तो आप 8 words करो. You would be getting score in both. Hi Davinder Singh, how are you? ठीक है. Second, repeat sentence. मैंने बताया था most of the students. Okay, Davinder ने exam fill कर दिया. Exam का fill किया Davinder. What's your date for exam? If you are speaking repeat sentence and you are not capable of getting like full sentence, अगर आप पूरा sentence नहीं get कर पा रहे हो, नहीं बोल पा रहे हो, so I would be recommending you, मैं आपको बताऊंगा कि यार आप 50% से लेके 80% तक जितना भी smoothly बोला जा सकता है ना उतना बोलो. Don't try to speak full, है ना. Students, what they do, they try to speak full sentence in that chase. उस चीज को पीछा करते हुए ना उनका जो बोलने का flow है वो खराब हो जाता है यार. So you cannot focus on the things. So you have to speak whatever you have in your mind. जैसे कि I was going to the market with my family. मैं मेरे को पता है घिसा पिटा एग्जाम्पल देता हूँ हर बार, बट इट्स द इजी वन एंड यू गाइज कैन अंडरस्टैंड. ठीक है, ईजी सा एग्जाम्पल है जैसे कि आई वॉज गोइंग टू द मार्केट विद माई फैमिली. सो आई वॉज गोइंग टू द मार्केट, इतना बोल के आप नेक्स्ट दबा दो, यू वुड बी गेटिंग 2 out of 3, क्योंकि पी टी में 50% से ऊपर रिपीट सेंटेंस में बोलने पर यू गेट स्कोर. बट आई वुड से दैट ट्राई मोर, अच्छे से प्रैक्टिस करो रिपीट सेंटेंस रीड लो. आई बी टोटली टेलिंग अबाउट 5-6 थिंग्स विच आर मोस्ट इंपॉर्टेंट. अगर आप ये 6 चीज़ें भी कराते हो, यू वुड बी गेटिंग अराउंड 55 ईच इन ईच मॉड्यूल, लाइक राइट. So yes, Davinder, I have failed my exam 28th July. First of all the best, Davinder. If you need any help, just let me know. Hi Shiksha, good evening. Manjot, good evening. Hello. Ramneet, network problem? Nahi, aaj network bilkul clean hai yaar. Network I guess sahi hai. Mujhe nahi lag raha koi error hai. Network bilkul sahi se aa raha hai. Manjot, kime ho Manjot? I am great. As you left me in the at noon, जैसा कि आपने दिन में छोड़ा था वैसा ही है. Davinder Singh, where are you from? Sir, I am from district Shri Ganganagar, which is in Rajasthan, and particularly I am from Raisenagar, which is a tehsil in Raisenagar, Rajasthan. Oh, sorry, Shri Ganganagar district. Sorry. Manpreet Kaur, man, good evening, Manpreet. Okay, so that's about me. Okay, so we are 7 here. So what I was telling, जो मैं चीज बता रहा था यार. 8 words को लेके ना काफ़ी स्टूडेंट्स का डाउट है. मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स आर गेटिंग लाइक बींग डाउटेड रिगार्डिंग 8 वर्ड ट्रिक. सिंपल सी ट्रिक है. आज लैंग्वेज अकेडमी वाले वरुण ने भी एक वीडियो निकाली है, या फिर उससे पहले ये 3-4 और चैनल्स हैं जिन्होंने भी ये वीडियोज निकाली है, फिर मोस्ट ऑफ लाइक इंस्टीट्यूट्स में भी ये चीज़ चल रही है. आई वुड से यार इफ़ इट इज़ वर्किंग, अगर 8 वर्ड वर्क कर रही है देन यूज इट यार, जितना अच्छे से इसको यूज़ कर सकते हो एंड यू वुड बी डेफिनेटली गेटिंग स्कोर. आप लोगों को स्कोर मिलेगा तो आप क्यों टेंशन ले रहे हो. आई पर्सनली हैव स्टूडेंट्स हु हैज गिवन देयर एग्जाम, जिन्होंने जो मैं ऐसे नहीं बोल रहा ऑनलाइन वाले, या अपनी लाइफ के अंदर भी काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 8 वर्ड बोल के एग्जाम दिया एंड दे गोट स्कोर. बट ऐसे स्टूडेंट्स मेरे पास इंस्टीट्यूट में भी है जिन्होंने 8 वर्ड यूज़ किया एंड दे गोट देयर स्कोर, उनको उनका स्कोर मिल गया एंड इट्स मोर देन लाइक 65 and 70. सो गंगानगर डूब गया. हाँ यार, गंगानगर डूब गया बारिश की वजह ना, बहुत ज़्यादा बारिश हो रखी है. हमारे भी यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे बारिश हो रही है, अभी भी बार बारिश हो रही है एंड वी हैड सम नेटवर्क इश्यूज एट नून, बट इट्स गुड नाउ आई गेस. मैं एक बार देख लेता हूँ अगर आप लोगों को कोई नेटवर्क एरर तो नहीं आ रहा ना. या स्ट्रीम इज हेल्दी, स्ट्रीम हेल्दी है एंड देर इज नथिंग लाइक हैविंग नेटवर्क एरर. ओके,
सो द थिंग इज मैंने बताया देखो फर्स्ट रीड अलाउड यू शुड बी डूइंग बेटर एंड बेटर एंड बेटर एवरी डे इन रीड अलाउड. देखो आपके पास 8 वर्ड बोलने के लिए ओके आई विल बी टेलिंग यू विद द एग्जाम्पल्स. मैं साथ में एग्जाम्पल चला देता हूँ कि आपने क्या करना है. ओके एंड नो वन वुड बी जस्ट टेलिंग अबाउट कि स्क्रीन साफ नहीं दिख रही क्योंकि मैंने अपने आपको साइड में कर लिया है पहले ही ताकि आप लोगों को डिस्टर्बेंस ना हो. सो कॉर्पोरेट विद मी. जैसे कि ये मैं रीड अलाउड निकालता हूँ. सॉरी हैमलेट नो वरीज यार अभी 2-4 मिनट हुए हैं. सो द थिंग इज 8 वर्ड में स्टूडेंट्स को क्या प्रॉब्लम आ रही है. आई डोंट नो दे हैव माइंडसेट प्रॉब्लम कि यार उनको डाउट है कि स्कोर आएगा या नहीं आएगा. बट आई एम प्रीटी श्योर दैट यू वुड बी गेटिंग स्कोर इफ योर प्रोनाउंसिएशन एंड फ्लुएंसी इज फाइन. आई एम नॉट सेइंग दैट यू हैव टू स्पीक इन फ्लुएंट वे फास्ट बोलना है या फिर आपको बहुत ज़्यादा स्लो बोलना है. नेचुरल पेस जो आपका है नेचुरल पेस जैसे बोलते हैं. और जैसे मान लो अभी ओके मैं इसको ना रीस्टार्ट करता हूँ और आपको बताता हूँ कि आपके पास क्या टाइम होगा ना. री अटेम्प्ट नाउ वी हैव 40 सेकेंड्स. बिफोर यूरोपियन एक्सप्लोरर्स हैड रीच ऑस्ट्रेलिया इट वॉज बिलीव दैट. अगर मैंने यहाँ से बोलना तो मैं यहाँ तक बोलूँगा. बिफोर यूरोपियन एक्सप्लोरर्स हैड रीच ऑस्ट्रेलिया इट वॉज बिलीव दैट ऑल स्वॉन्स. तो मैं इसको इस तरीके से बोलूँगा ठीक है. Before European explorers has reached Australia, it was believed that all swans were white. Mahesh, मैं रीचेकिंग वाला वापस से बताता हूँ बट एक बार ये रीड अलाउड करके बता दूँ ठीक है. जैसे कि अभी चल रहा है आप 3-4 बार 5 बार 6 बार बोलोगे बिकॉज ये आपने 8 वर्ड ही बोलने हैं. आप अपना माउस ऐसे रख लो क्योंकि आपने यहीं तक बोलना है. Before European explorers had reached Australia, it was believed. और इसको ऐसे कर दो ठीक है. मेरे को पता है रीच मैंने बोला था रीच नहीं बोला. अदरवाइज आर ऑल द वर्ड्स आर करेक्ट एंड वी गॉट स्कोर. बट आई वुडेंट से कि इस स्कोर को लेके चलो माइंड के अंदर कि आपको क्या स्कोर मिलता है. बट आप अपने वर्ड्स देख लिया करो कि आपके वर्ड्स कितने ग्रीन हो रहे हैं एंड हाउ मेनी वर्ड्स यू नीड टू स्पीक. अब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 वर्ड नो वर्ड बोले थे. 9 में से 8 सही है. बट आई वुड से दैट ट्राई करो 8 वर्ड नो 9 से 9 जितने भी आप बोल रहे हो 9, 10, 8, 11, 12 जितने भी वर्ड्स आप बोल रहे हो सही बोलो. सेकेंड महेश ने क्वेश्चन किया था सर रीचेकिंग में स्कोर इम्प्रूव होता है. वेल महेश रीचेकिंग जब करवाते हो आप अपने जैसे जो 9000 की या लाइक $250 की जो रीचेकिंग होती है उसके अंदर सिर्फ आपका राइटिंग का और आपकी स्पीकिंग को ये दो चीज़ों को एनालाइज किया जाता है. आपकी लिसनिंग और आपकी रीडिंग ये दो चीज़ों के अंदर कोई हेर फेर नहीं होता. आपकी स्पीकिंग और आपकी इट्स राइटिंग स्पीकिंग और राइटिंग ये दो चीज़ें चेक होती है जिसके अंदर अगर आपकी या तो फर्स्ट रिटोटलिंग की जाती है अगर टोटल में कोई एरर है तो. सेकंड स्पीकिंग के अंदर ये चेक किया जाता है कि एक्सटर्नल वॉइस कितनी है कि बाहर से वॉइस कितनी आ रही है कितने लोग जैसे आसपास में जो एग्ज़ाम दे रहे हैं वो लाउड बोल रहे हैं उनकी वॉइस ज़्यादा है आपकी वॉइस अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हुई और आपकी प्रोनाउंसिएशन फ्लुएंसी कैसी है ये चीज़ उसमें चेक होती है. सो उसके बेसिस पे रीटोटलिंग या रीस्कोरिंग किया जाता है. सेकेंडली अगर आपके क्या नाम है हाँ राइटिंग के अंदर अगर कुछ स्कोर ज़्यादा कटा हुआ है तो उस चीज़ को या राइटिंग को मैन्युअली चेक किया जाता है तो उसमें आपका चेक किया जाता है अगर आपके लाइन सही है स्ट्रक्चर सही है तो. बाकी अगर आप रीडिंग वगैरह का करवाते हो तो उसमें रीटोटल ही होता है और एक $90 में आपको री एवेल्यूएशन मिल जाती है जिसके अंदर आप अपना री एवेल्यूएट करवा सकते हो कि कितना आपका स्कोर आया है और किस किस कारणों से आपका स्कोर कटा है. इट्स अराउंड 3500 और इट्स अराउंड $90 आई गेस कुछ $90 के आसपास ये रहता है और आपके 3500 रुपये इंडियन रुपीज़ में लगता है. सो यू कैन चेक इट आउट ठीक है. अगर जो जो स्टूडेंट्स हैं जिनको 8 वर्ड में प्रॉब्लम है यार मैं एक बार और करके बता रहा हूँ कैसे करना है. अगर आप शुरू से बोलना चाहते हो तो शुरू से बीच में से बोलना चाहते हो बीच में से नो एरर्स नो इश्यूज़ कोई दिक्कत वाली बात नहीं कहीं से बोलो बट क्लियर बोलना यार. एंड आपका फ्लो रीड अलाउड से लेके आंसर शॉर्ट क्वेश्चन तक सिमिलर रहना चाहिए. ऐसा नहीं कि आप रीड अलाउड तो अटक अटक के अब नर्वसनेस के साथ बोल रहे हो ठीक है और आंसर शॉर्ट सॉरी और क्या नाम है रिपीट सेंटेंस के अंदर आप आधा आधा या अधूरा बोल रहे हो और इमेज आते या लेक्चर आते हैं आप फुल स्पीड के अंदर क्योंकि आपके टेम्पलेट्स रटे हुए हैं. फिर मेरे को स्पीकिंग में डाउट है इसलिए यार अगर आपका स्कोर इनफ है तो आई वुड से कि यार बत करो. अगर आपको लग रहा है कि डाउट है और इसमें स्कोर में एरर है तो आप करवा सकते हो. जैसे कि टेस्ला कम ओवर फ्रॉम ग्रास एंड वेंट टू वर्क फ्रॉम थॉमस एडिसन नंदलेस
ठीक है, तो अगर आपको इसमें डाउट है तो आप इसमें चेक करवा लो, बट अगर आपका स्कोर इनफ है तो आप इसके अंदर एरर मत चेक करवाए। अब उससे मेरे को लिसनिंग में 62, 59, 66। हाँ यार महेश मत करवाओ यार, नो वरीज, आपका स्कोर सही है। अगर स्कोर अगर स्पीकिंग में लेस देन अगर 50 होता तो अपने को कुछ डाउट से, बट आई वुड से यार मत करवाओ, इट्स इट्स फाइन, ये स्कोर सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपकी फाइल में कोई एरर नहीं डालेगा। सो जस्ट बी विद दैट, स्टिक विद दैट। अगर आपने दोबारा से एग्जाम देना है, इफ़ यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद योर एग्जाम रिजल्ट्स, देन यू कैन गिव योर एग्जाम। बट अगर आपको लग रहा है कि आप इसके लिए एक्स्ट्रा पैसे लगाओगे, स्पीकिंग में स्कोर बढ़ जाएगा, देन डोंट डू दैट, अलग से एग्ज़ाम दे लो, ठीक है, और वो बेटर रहेगा आपके लिए, लाइक रेदर देन जस्ट स्पेंडिंग मनी ऑन दैट, है ना। हाय राधा, हाउ आर यू? तो इस चीज़ पे पैसे मत लगाओ। नेक्स्ट थिंग रीड अलाउड एक बार और कर देते हैं, एक रीड अलाउड और करते हैं, देन वुड बी मूव। हाँ, एट वर्ड गाइस, राधा आपने भी पूछा था मुझसे एट वर्ड वाला, ठीक है, और चरण थी और भी हैं दो चार जिन्होंने मेरे से पूछे थे, तो उनको मैं ये फिर से बता दूँ, एट वर्ड के अंदर शुरू से लेके एंड तक आप कहीं से भी इसको स्टार्ट कर सकते हो, कहीं पे भी इसको पॉज कर सकते हो, बट एटलीस्ट 8 वर्ड एंड 12 to 13 वर्ड तक आप इसको ले जा सकते हो। क्लियर बोलना है, फ्लुएंसी के साथ बोलना है, और जैसे ही आपने बोल दिया आपने नेक्स्ट का बटन दबाना है। जैसे कि मैं मान लो यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, प्रोसेस विच रिक्वायर्स क्यूरियोसिटी करेज एंड कमिटमेंट यू विल लर्न, ठीक है, सो वट एवर यू आर स्पीकिंग इट शुड बी क्लीन। हाय लक्ष्य, गुड इवनिंग। Process which requires curiosity, courage and commitment, you will learn how to prepare. ठीक है, तो इस तरीके से आपने इन वर्ड्स को बोलना है। अब यहाँ से देखो, प्रोसेस से स्टार्ट किया था, प्रोसेस विच रिक्वायर्स क्यूरियोसिटी करेज एंड कमिटमेंट यू विल लर्न हाउ टू प्रिपेयर। अपने वर्ड्स को क्लियर बोलो एंड वट एवर वर्ड्स यू वुड बी स्पीकिंग, आपको उस वर्ड्स के अकॉर्डिंग 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, सो इट्स 13 वर्ड्स हैं। गुड इवनिंग लक्ष्य, यार बोला ना यार। हाय अरुण पांडे, गुड इवनिंग। ठीक है, तो इन 8 वर्ड्स को बोलो, क्लियरली बोलो। अगर किसी को डाउट है, किसी के माइंड में डाउट रहता है कि यार मुझे 8 वर्ड नहीं बोला, एंड आई वुड डेफिनेटली सजेस्ट कि आप पूरा बोल के आओ। जिसको भी डाउट रह रहा है, डाउट के साथ एग्जाम के अंदर मत जाना कि यार 8 वर्ड पे स्कोर नहीं आता और आप 8 वर्ड बोल भी रहे हो किसी के कहने पे, डोंट डू दैट। क्या नहीं वर्क कर रहा यार? इट्स वर्किंग लक्ष्य, इट्स वर्किंग। आई हैव सेंट स्टूडेंट्स, दे गॉट स्कोर। इट डिपेंड्स कि आपकी प्रोनंसिएशन और फ्लुएंसी कैसी है, उसके बेसिस पे स्कोर मिलता है, बट आई बिलीव दैट इट इज वर्किंग एंड आई एम सेंडिंग स्टूडेंट्स टू यूज दिस एंड दे आर यूजिंग एंड दे आर गेटिंग स्कोर। सो आई बिलीव, अगर आपको नहीं बिलीव सो आई वुड से यार सर विच चेवी बोल सकते हैं, यस दीप कितों भी बोल सकते हो, विचारों भी बोल सकते हो, स्टार्टिंग तो भी बोल सकते हो, एंड वाली लाइन भी बोल सकते हो। इफ देर आर 4-5 लाइन्स यू कैन स्पीक from, you can start from inform you to do the best work possible for both stage and screen. किधर से भी start करके किधर भी खत्म कर सकते हो, ठीक है। स्टूडेंट्स ने दिया था एग्जाम, नहीं आया स्कोर, रीडिंग में 34 आए, यार तो उनकी रीडिंग और उनके रीड अलाउड दोनों ही खराब होंगे। आप उनकी प्रोनंसिएशन, उनके बोलने का तरीका, उनकी फ्लुएंसी, उनका कंटेंट उठाना, क्योंकि कई बार जैसे ट्रेनिंग है इसको ट्रेनिंग बोलते हैं, एक्टर को एक्टोर बोलते हैं, इंटेंसिव को इंटेंसिव कर देते हैं, तो ये जो जिनकी प्रोनंसिएशन में एरर है ना, तो उनके साथ ये एरर हो सकती है। उनको एट वर्ड या फुल दोनों के लिए मेहनत और करनी पड़ेगी। इफ़ दे आर इन हरी, अगर वो जल्दी में है कि यार मैं जल्दी से एग्ज़ाम दे दूँ, सो आई वुड बी सेइंग कि ये आपका गलत डिसीजन होगा, ठीक है, जो भी ये चीज़ कर रहे हैं कि हाँ ठीक है ऐप्स के अंदर स्पीड में बोलने से एग्जाम में रिजल्ट आ रहा है। आई एम सेइंग कि नेचुरल फ्लो में बोलने से भी रिजल्ट आता है, और एट वर्ड पे भी रिजल्ट आ रहा है, फुल पे भी आ रहा है। इन माय इंस्टीट्यूट देयर आर डिफरेंट बोथ टाइप ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। रिपीट द विच होर वर्ड ऐड कर सकते हैं। रिपीट सेंटेंस की बात कर रहे हो दीप, रिपीट सेंटेंस की बात कर रहे हो, तो मैं आपको बता देता हूँ यार रिपीट सेंटेंस निकाल के डायरेक्ट, कि मैं क्या चीज़ बताना चाह रहा हूँ रिपीट सेंटेंस के अंदर स्टूडेंट्स को, कि जो उनको फॉलो करनी है। हाँ अरुण यार देखो, मैं डेली बेसिस पे एक चीज़ बताता हूँ कि रिपीट सेंटेंस के अंदर ना 3 टाइप के नंबर मिलते हैं। जो फ्लुएंसी प्रोनंसिएशन तो आपको मिलेगा ही ओवरऑल जो पूरी स्पीकिंग है, बट कंटेंट के नंबर 3 टाइप से मिलते हैं। इफ़ यू आर स्पीकिंग मोर देन 90% यू आर गेटिंग 3, इफ़ यू आर स्पीकिंग मोर देन 50% यू आर गेटिंग 2, इफ़ यू आर स्पीकिंग लेस देन 50% यू आर गेटिंग 1। तो अगर नॉर्मल सेंटेंस है 8 to 9 वर्ड, 7 to 8 वर्ड, ट्राई टू स्पीक इट फुल, ठीक है, उसको पूरा बोलने की ट्राई करो, आपको पूरा स्कोर मिलेगा 3 out of 3। बट अगर कोई सेंटेंस है मोर देन 10 वर्ड्स है, मोर देन 12 वर्ड्स है, और जिसके बीच में पॉज आ रहा है,
सेंटेंस के बीच में, जैसे कि ही वॉज गोइंग टू मार्केट विद हिज फैमिली टू बाय द थिंग्स, तो ऐसे पॉज आएगा ना, तो आप पूरा उस चीज़ को बोल नहीं पाओगे, ठीक है। अगर एक सेंटेंस रहता है ही वॉज गोइंग टू मार्केट विद हिज फैमिली टू बाय द थिंग्स, तो इस चीज़ को आप रेगुलर बोल सकते हो क्योंकि इसमें पॉज नहीं है। जैसे ही पॉज आएगा आपका माइंड सेट वहाँ पे प्रोसेस करने लग जाएगा कि यहाँ पे डबल ट्रिपल सेंटेंस है एंड यू वुड बी थिंकिंग अबाउट दैट। बट अगर सिंगल सेंटेंस है, मैं इसको करके बताता हूँ यार, प्रोनंसिएशन एरर हो सकता है ऐसा कर एस करके सर, हाँ हो सकता है यार। कैन यू टेल मी व्हाट वेबसाइट, यार ये लोकल किसी की, वैसे तो ये जेनेबाइट है, जेनेबाइट सॉफ्टवेयर है, काफ़ी लाइक बढ़िया सॉफ्टवेयर है। जेनेबाइट और मार्बल पीटी दो सॉफ्टवेयर हैं जो चलते हैं, बट मैं इंस्टीट्यूट की यूज़ कर रहा हूँ, तो उसमें बस इंस्टीट्यूट का नाम है, नथिंग एल्स। और आई डोंट बिलीव कि कोई भी सॉफ्टवेयर से कोई फ़ायदा या वैसा होता है, क्योंकि मेरे को थोड़ा इसका इंटरफेस ईजी लगता है, दैट्स वाई आई यूज़ इट। और ये थोड़ा पर्सनल है, ये जैसे पब्लिक वेबसाइट नहीं है तो इसमें खुद की आई डी पासवर्ड लगा के इसमें यूज़ कर सकते हैं, दैट्स वाई आई एम यूजिंग इट। इट्स जेनेबाइट यार, GENEBYTE। ओके एक मैं रिपीट सेंटेंस कर रहा हूँ, लेट्स सी मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। He finished his speech with a quotation from Shakespeare. He finished his speech with a quotation of Shakespeare. अब ये 8 से 9 वर्ड का था, so I tried to speak it clear, ठीक है, तो कुछ वर्ड्स एरर हो गए, so we got fluency में। अब देखो it's less than 50% and we got 1, okay, I don't mind, क्योंकि थोड़ा सा इसमें मेरा कंटेंट कम आया, आई विल लेट यू नो। अब देखो इसमें कंटेंट है 50% से कम है, फ्लुएंसी एंड प्रोनाउंसिएशन वी आर गेटिंग, बट कंटेंट के अंदर एक ही नंबर दिया, जैसे 50 से कम होते। आई एम नॉट सेइंग कि वर्ड काउंट करो, बट 50 से ही अगर 49% भी होगा ना तो वी वुड बी गेटिंग लेस स्कोर। एक और ट्राई करते हैं, आई वुड बी टेलिंग यू। इंफॉर्मेशन सिस्टम्स कैन सिंप्लीफाई और कॉम्प्लिकेट अ प्रॉब्लम। इंफॉर्मेशन सिस्टम कैन सिंप्लीफाई एंड कॉम्प्लिकेट द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम द प्रॉब्लम सिस्टम्स, ओके इट्स 63, इट्स मोर देन 50% एंड आई गॉट 2 हेयर, ठीक है। ओरल फ्लुएंसी एंड प्रोनाउंसिएशन आई वुड बी लिविंग इट अपार्ट वंस, इसको एक साइड में रखते हैं एक बार, बट कंटेंट में अपने को जैसे ही मैंने 50 से अबव बोला और मेरे को इसमें मिले 2, लेट्स सी नेक्स्ट वाले में अगर अपने इसको 100% या अबव 90 बोल सकते हैं, लेट्स व्हाट वी विल गेट। द स्कूल इज वाइडली एडमायर्ड फॉर इट्स एक्सलेंट टीचिंग क्वालिटी। The school is widely admired for its excellent teaching facility. Quality, sorry yaar, sorry, nahi milega. Nahi milega. 80% rahega, again we got 2. 80 nahi, apne ko 90% jana hai. Parents ne kaha ghar par. Home-based PT karne ki try kar rahe ho. Okay, Lakshya, Lakshya kahan se ho aap? Abhi isme 2 word rahe gaye. Let's try to get it 100%. एक नया करते हैं, 100% लेने की ट्राई करते हैं। The charity has been involved in aid projects all around the world. The charity involves in a project all around the world. Aid projects, नहीं ये भी काफी गलत हो गया। 67% for fluency pronunciation keep it apart, but still we are between 52. कुरुक्षेत्र, ओके ये हरियाणा के पास ना। अरुण आर यू फ्रॉम नेपाल, वाओ यार नेपाल से भी है, नाइस, थैंक यू अरुण फॉर ज्वाइनिंग यार, ठीक है। तो इसमें अपने को 2 out of 3 मिला यार, आई डोंट नो व्हाई आई एम नॉट गेटिंग लाइक 3 out of 3 टुडे, बट ट्राई वंस, एक बार और ट्राई करते हैं, लेट्स सी क्या बनता है। शी वाज फेस्ड विद एन आर्ड्यूअस जर्नी इनटू अ रिमोट कंट्री। She was faced with an arduous journey in a remote country. Remote country. Again, we. Oh shit! It's 73. Guys, yes. Hi sir. Hi Pooja. How are you? Sir, dictation चल भी जाता है। हाँ, dictation चल जाए। एक last मैंने कर लेना यार, please मेरे ना दिल दी गल्ला कि यार एक पूरा नहीं हो रहा। Let me try once. Then after we'll be moving. I don't know why it's happening today. I'm not trying. Okay. Hotel guests are requested to vacate their rooms by noon. Hotel guests are requested to vacate their room by noon. इसमें तो पूरा सही कर दो यार। Rooms फिर गलत कर दिया यार। 90% guys देखो 90% होते ही 90% होते ही we got 3 in content, ठीक है। यही चीज मैं बताना चाह रहा था, 90% होते ही you get, सर मेरे तैयारी तो है शायद 90 यार। I would pray
आई वुड से कि यार लक्ष्य आपके 90 आ जाए तो बहुत अच्छी बात है यार, अगर आपकी तैयारी है तो इट्स वेल एंड गुड। आई एम फ्रॉम दरभंगा, दविंदर, यू आर फ्रॉम दरभंगा। लक्ष्य अच्छी बात है यार, 90 के लिए प्रिपेयर करो। अच्छा कौन पूछा था डिक्टेशन के लिए? दीप। ओके दीप, फर्स्ट अगर आपकी डिक्टेशन की पिकअप अच्छी है तो पहली बात तो मैं यही बोलूंगा यार, नोटबुक के अंदर लिखो ये। मैं अभी अपने गाइस वैसे डेली बेसिस वाली प्रैक्टिस नहीं कर रहा, मैं एक दीप ने पूछा तो उस तरीके से बता रहा हूँ एक क्वेश्चन। सो डोंट थिंक कि अभी अपने डिक्टेशन करने लगे, डिक्टेशन करेंगे थोड़ी देर बाद। तो एक डिक्टेशन करके देखते हैं एंड इसको कॉपी पे लिखते हैं। University volunteers work together to help students who suffer from hunger. यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स वर्क टुगेदर टू हेल्प स्टूडेंट्स हु सफर फ्रॉम हंगर। ठीक है, इस डिक्टेशन को करते हैं। देखो यार किसने पूछा था ये? दीप। दीप यार डिक्टेशन के अंदर यस यू कैन यूज एक्स्ट्रा वर्ड्स, अगर आपको डाउट है किसी एक्स्ट्रा वर्ड के अंदर। टुगेदर यार जी ई जी ई काय को यार इतनी जल्दी लगती है। यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स वर्क टुगेदर टू हेल्प स्टूडेंट्स हु सफर फ्रॉम हंगर। ठीक है, आप एक्स्ट्रा वर्ड डाल सकते हो, बट ऐसा नहीं है कि एक्स्ट्रा वर्ड के चक्कर में 50-50 एक्स्ट्रा वर्ड डाल रहे हो। देर इज अ लिमिट, 4 या 5, 3 या 4 आपके एक्स्ट्रा वर्ड है वो तब डालो आपको स्पेलिंग्स में डाउट है। जैसे कि मेरे को इसमें डाउट था स्टूडेंट्स या स्टूडेंट में, ठीक है मैंने टुगेदर वाली स्पेलिंग में नहीं ध्यान दिया, बट आई विल बी टेकिंग केयर ऑफ दिस थिंग फ्रॉम नेक्स्ट टाइम। अब 11 में से 9 आए हैं, कौन सा अपना वर्ड रह गया? यूनिवर्सिटी वॉलेंटियर। ठीक है, वॉलेंटियर अपना वर्ड रह गया। ओ यार वॉलेंटियर लिखा ना, अरे यार मैंने इधर नोटबुक में वॉलेंटियर लिखा था। गाइस डोंट डोंट जज मी ऑन दैट, मैंने वॉलेंटियर लिखा था। हाय रमनदीप सर, मेरी तैयारी तो है। ओके सर, ऐसे करके तो मेरे आए हैं ग्रैंड, तो घर वालों ने कहा एक टाइम और ट्राई कर, हम बन जाएगा तो एक टाइम और ट्राई कर दे, हो पा जाए। बढ़िया रमनदीप, बढ़िया, अपने दसो। ठीक है, तो थिंग इज आप एक्स्ट्रा वर्ड यूज कर सकते हो, और एक टेक्निक है जो यार मैं यूज करता हूँ, आई रिपीट द सेंटेंस, मैं सेंस निकाल लेता हूँ। अगर आपकी थोड़ी बहुत इंग्लिश ठीक है तो आप वर्ड का सेंटेंस का ना एक सेंस निकाल लो और उसको अपने माइंड में रखो। ठीक है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट अगर आप सेंस नहीं निकाल पाओगे ना तो आपको सेंटेंस याद रखना पड़ेगा, उसको रट्टा मारना पड़ेगा। और इतनी जल्दी जो अपने पास एक तो टाइम का प्रेशर होता है, ठीक है, सेकेंडली अपने पास स्पेलिंग का प्रेशर होता है। एक तो जैसे आप सुनना स्टार्ट करते हो, जैसे उसने बोला यूनिवर्सिटी स्टूडेंट, आप लोग जल्दी से टाइप लिखना स्टार्ट करते हो अपनी नोटबुक के अंदर, तो ये मत करो यार, लिसन होल सेंटेंस। ठीक है, अगर जो वर्ड्स वाले हैं जो इनिशियल्स लिखते हैं जैसे UVWT2 ऐसे करके जो लिखते हैं ना, वो अलग सिस्टम है जिनका वो सेट बैठता है, दे यूज इट। और जैसे जो मेरे जैसे हैं जो पूरे पूरे सेंटेंस लिखते हैं, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं उस सेंटेंस को आराम से पहले सुन ले, और आपके पास क्योंकि अगर आपने टाइम अच्छे से मैनेज किया होगा तो काफ़ी टाइम आपके पास बचा होगा, 4 से 5 या 6 मिनट, तो आप उसको अपनी शीट के ऊपर आपके मार्कर से लिखें और फिर उसको टाइप कर दें। आपको स्पेलिंग में डाउट रहेगा तो आप स्पेलिंग सही कर लेना। द यूनिवर्सिटी वॉलंटियर स्टूडेंट्स वर्क टुगेदर टू हेल्प स्टूडेंट्स हेल्प हु आर सफर फ्रॉम हंगर। ओके दविंदर, बस फुल स्टॉप रह गया, कोई बात नहीं, काफ़ी अच्छा लिखा है। सर मैं आपकी हर वीडियो लाइक सब्सक्राइब और शेयर भी करता हूँ, 10 पीपल को आप बहुत अच्छे, दस दस
पीपल को आप बहुत अच्छे से गाइड करते हो सर, फिर नहीं देखो। लक्ष्य थैंक यू यार, थैंक यू, इट्स माय वर्क, इट्स माय ड्यूटी एंड आई आल्सो लव इट यार, मेरे को पसंद है ये करना। एंड इफ़ यू आर गाइज गेटिंग बेनिफिट फ्रॉम इट, सो आप लोगों के लिए भी अच्छा है। ठीक है, तो वापस चलते हैं, अपना रिपीट सेंटेंस हो गया था, इमेज के ऊपर भी चल लेते हैं एक बार। ठीक है, एक इमेज कैसे नहीं बोलनी वो बोल के बताऊंगा, स्कोर आए ना आए मैं उस पर जस्टिफिकेशन नहीं दूंगा, बट कैसे नहीं बोलनी पहले वो सुन लेना यार। ठीक है, यहाँ पर अगर आपका स्कोर आ रहा है तो आई डोंट नो कि वहाँ पर भी आएगा सर स्पीकिंग की भी और भी कोई टिप्स ट्रिक्स। हाँ, स्पीकिंग के लिए, इमेज के लिए बता रहा हूँ यार कि इमेज में क्या करना है। मार्कर नहीं चलता एग्जाम में। हाँ यार, मार्कर का इशू आता है स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि वो उसको ओपन रख देते हैं या फिर पहले चेक करके नहीं रखते यार, उसको पहले थोड़ा हिला लिया करो ताकि आपका मार्कर सही चले, क्योंकि एक सेकेंड। द इमेज गिव्स क्लियर इन्फॉर्मेशन अबाउट द मेन टॉपिक विच इज क्लियरली शोन ऑन द टॉप ऑफ द स्क्रीन, नोटिफिकेशन बाय कैटेगरी, टैग बाय पीपल एंड मैसेंजर, सिस्टम एंड सिस्टम पेज लिंक्स, एडिटिव रिव्यू, ये चीज़ करते हैं स्टूडेंट्स यार, तो डोंट डू दैट। ठीक है, आपको ठीक है, मान लिया है, टेम्पलेट याद है, आप लोग बहुत होशियार हो, आपको बहुत कुछ आता है, देन बट आपको देखो यहाँ पे स्कोर दिख रहा होगा फ्लुएंसी और प्रोनाउंसिएशन का, बट इट्स नॉट द राइट स्कोर, यू वुड नॉट बी गेटिंग स्कोर ओवर देयर। ओके लक्ष्य, आपका एग्जाम में मैंने, अच्छा बैठे बैठे फील कर दिया यार, क्या करते हो लक्ष्य। ठीक है, तो आप लोगों को नॉर्मल पेस जो आप रीड अलाउड और रिपीट सेंटेंस में कर रहे थे ना, वही चीज आपने करनी है। डोंट लुक एट स्कोर हेयर, आपको एग्जाम के अंदर स्कोर मिल जाएगा। आई हैव सीन स्टूडेंट्स हु हैव स्पोकन वेरी पोलाइटली एंड दे हैव गॉट स्कोर। और ओके, रिपीट सेंटेंस गुड वे में कैसे प्रैक्टिस करना है, नाइस क्वेश्चन है। एक इमेज बोल के फिर बताता हूँ। द इमेज इज प्रोवाइडिंग द डिटेल्स रिगार्डिंग नंबर ऑफ जर्नलिस्ट इन प्रिजन ईच ईयर सिंस 1998। मोर ओवर आई कैन सी डिफरेंट नंबर्स इन दिस इमेज विच इज 1998 एंड 1999। देर आर डिफरेंट कलर्स इन दिस इमेज, रेड ब्लू व्हाइट एंड ग्रीन। देर आर डिफरेंट नंबर्स विच इज ऑल्सो हाईलाइटेड इन दिस इमेज विच इज 60, 90, 120 एंड 150। नंबर ऑफ जर्नलिस्ट इन प्रिजन ईच ईयर सिंस 1998 एंड टाइमर इज गोइंग ऑन रिकॉर्डिंग, आई कैन सी इट्स 23 to 40 एंड पिच मीटर एंड स्पेस पिच मीटर इज ऑल्सो गिवन। सो सी, अब यहाँ पे फ्लक्चुएशंस बहुत कम है, फ्लक्चुएशंस बहुत कम है, ये जो शुरुआत में एक आधी आई है, इट्स नॉट दैट, बट आपको फ्लक्चुएशंस। हाँ यार, रीडिंग बारे भी दस दें यार, रीडिंग पता है के देखो, रीडिंग बारे भी दस दें मनप्रीत, रीडिंग से भी चलते हैं आप। ठीक है, कंटेंट और फ्लुएंसी एंड प्रोनाउंसिएशन, ये अपने वाला है जो अपन ने बोला है गैस। ठीक है, तो आप लोगों ने इतना प्यार से बोला है, आप लोगों ने, मैंने काफ़ी प्यार से बोला है, इतना आराम से बोला, एंड स्टिल आई गॉट द स्कोर। और काफ़ी तेज बोलने से भी स्टूडेंट को यहाँ पे स्कोर मिलता है, बट वहाँ पे नहीं आता बिकॉज उनके वर्ड्स क्लियरली रिकॉर्ड नहीं होते, उनके वर्ड्स काफ़ी अनकॉन्फिडेंट इन रिपीट सेंटेंस। यस, मेन थिंग जो है रिपीट सेंटेंस के अंदर वो कॉन्फिडेंस ही है, बट इस कॉन्फिडेंस को लेके कैसे आना है, या कॉन्फिडेंस या रिपीट सेंटेंस को आप अच्छे से कैसे प्रैक्टिस कर सकते हो। फर्स्ट थिंग, अगर आपने इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया हुआ है तो अपने रेगुलर के हिसाब से अपने 40 या 50 रिपीट सेंटेंस डेली बेसिस पे वहाँ पर प्रैक्टिस करो, एआई के ऊपर, पीसी के ऊपर बैठकर। ठीक है, सेकेंडली, जब भी आप घर के कोई काम कर रहे हो या फिर आप कोई चीज़ कर रहे हो, अपने लाइक एक ऑडियो प्ले किया अपने फोन में और अपने ईयरफोन लगाए, एंड वर्किंग वाइल वर्किंग जस्ट लिसन रिपीट सेंटेंस एंड रिपीट दोज थिंग्स, एक वर्ड, दो वर्ड, चार वर्ड, पाँच वर्ड, जैसे भी आ रहे हो उसको रिपीट करो। अगर कोई बिगिनर है, अगर कोई नया है रिपीट सेंटेंस के अंदर, वो कैसे उसको बोले, रिपीट सेंटेंस बोलने के लिए नया बंदा क्या करे, उसको पहला सेंटेंस सुनना, जैसे कि सेंटेंस है, लुक एट द इमेज बिलो इन 25 सेकेंड्स, प्लीज स्पीक इन टू द माइक्रोफोन। सो उसको शुरुआत में यूँ बोलना कि मुझे सिर्फ दो वर्ड पिक करने। ठीक है, वो दो वर्ड पिक करेगा, लुक एट। नेक्स्ट रिपीट सेंटेंस में नाउ ही और शी हैज चैलेंज कि उसको तीन पिक करने हैं, लुक एट द। तो वो ऐसे ऐसे बस अपने लेवल को इंक्रीज करता है, बिकॉज वट वी डू गाइस, अपने पास जैसे ही कोई चीज़ आती है ना, अपने सोचते हैं यार इसमें तो पूरा ही आना चाहिए, बाकी कुछ भी हो जाए अपना नंबर पूरा आना चाहिए। सो यू गाइस फोकस ऑन नंबर्स, यू डू नॉट फोकस ऑन द स्ट्रैटेजीज वट वर्क्स विद यू। मेरे को सुन के पूरा सेंटेंस सुनाई दे देता है, मैं उसको हिंदी में कन्वर्ट करके वापस इंग्लिश में कन्वर्ट कर देता हूँ, सो इट इज़ ईजियर फॉर मी। बट स्टूडेंट हु इज़ नॉट फ्रॉम द इंग्लिश बैकग्राउंड, हु कैन नॉट कन्वर्ट द थिंग्स, इट इज़ डिफिकल्ट फ्रॉम हिम टू लाइक रिमेंबर द सेंटेंस। तो उसको अगर आप ऐसे बोलोगे हाँ मैंने किया तो वैसा कर दे, इट डजेंट वर्क फॉर देम। उनको बोलो कि वर्ड टू वर्ड उसको कैच करे। हाँ वो भी बताता हूँ लक्ष्य, देवेंद्र आई गॉट 62 इन रीडिंग, स्टिल रीडिंग में मिस्टेक होती है। ओके वन थिंग, मैं अभी क्या बता रहा था यार,
हाँ रिपीट सेंटेंस का, तो वर्ड टू वर्ड, वर्ड टू वर्ड उसको लेके चलो और थोड़ा सा इम्प्रूव करते रहो। ओपन करो रिपीट सेंटेंस अगर आप कर सकते हो, स्पीकर पे चला के या फोन में चला के उसको सुनो, डिस्ट्रैक्शंस के अंदर सुनो आपको वर्ड्स कितने सुनाई देते हैं, उसको आपको कैसे बोल पाते हो। ये तो हो गया आपका रिपीट सेंटेंस का, ठीक है। आई गॉट 60 रीडिंग। हाँ रीडिंग में मिस्टेक्स होती है, स्टिल यू आर गेटिंग स्कोर इन रीडिंग। सो रीडिंग का सारा स्कोर रीडिंग में से नहीं आता, रीडिंग का स्कोर रीड अलाउड से आता है, ठीक है। हाईलाइट इनकरेक्ट वर्ड से आता है, ठीक है, और आपके रीडिंग एंड राइटिंग ब्लैंक से आता है, रीडिंग के ब्लैंक से आता है, और एक हाईलाइट करेक्ट समरी से आता है, और कहाँ से आता है रीडिंग का स्कोर, समराइज रिटन टेक्स्ट से आता है। सो आपके रीडिंग का स्कोर काफ़ी जगहों से आता है, एंड कुल मिला के रीडिंग के अंदर चला जाता है, एंड यू गेट 45 विदाउट अटेम्प्टिंग रीडिंग के ब्लैंक्स, क्योंकि शायद 24 के अराउंड आपको स्पीकिंग में से जाता है, एंड 10 to 14 आपका हाईलाइट में से जाता है, और 2 नंबर आपके उधर समरी में से जाते हैं। तो टोटल आपके अराउंड 44-45 नंबर आपके अपार्ट फ्रॉम रीडिंग आ जाते हैं, ठीक है। रीडिंग के अलावा आपके 44 या 45 नंबर आपके रीडिंग के अंदर चले जाते हैं। इसके अलावा जो नंबर बचते हैं वो आपको ब्लैंक्स में से लेने हैं। ब्लैंक के अंदर आप ग्रामर का यूज कर सकते हो। हाँ अब लक्ष्य ने पूछा था कि स्पीड का बताओ सर, फ्लुएंसी। यस स्पीड और फ्लुएंसी दो अलग अलग चीजें हैं। एग्जाम्पल से बताता हूँ यार, पानी है ना, पानी को आप गिराओगे तो एक फ्लो में चलता है, ठीक है। मतलब स्पीड में चले ना चले, पानी धीरे भी चलेगा ना तो एक फ्लो में जाएगा, ठीक है। और जो अगर आप स्पीड से चलाओगे तो स्पीड से चलेगा, स्लो चलाओगे तो स्लो चलेगा, नॉर्मल चलाओगे तो नॉर्मल चलेगा। पानी अपने बहाव से बहता है, तो बहाव का मतलब है कि उसके बीच में कभी ऐसा नहीं आता कि यार चला 2 मिनट यहाँ पे रुक गया, फिर यहाँ पे खाली छोड़ दीजिएगा, फिर चलने लगेगा। सो एक एक ही पैटर्न में चलता रहता है, उसके बीच में पॉजेज नहीं आते, सो दैट इज नोन एज फ्लो। शिक्षा ने पूछा है SWT में वर्ड लिमिट क्या रखनी चाहिए सर, और कनेक्टर्स कौन से यूज करने चाहिए। ओके शिक्षा यार, SWT के अंदर आपको वर्ड्स लिमिट रखनी है 50 to 60 के बीच में रख लो, क्योंकि अब क्यों बोल रहा हूँ, जो देखो इसके अंदर 5 to 75 वर्ड की लिमिट है, तो आप अगर 10 भी लिखोगे तो भी आपका स्कोर आ जाता है। बट वाई आई एम टॉकिंग अबाउट 50 to 60 वर्ड्स, मैं 70 क्यों नहीं बोल रहा, 80 क्यों नहीं बोल रहा, ओ सॉरी 70 या 75 क्यों नहीं बोल रहा, 50 to 60 क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपके पास इतना एक पैराग्राफ होता है जिसके अंदर अराउंड 300 या 200 वर्ड्स होते हैं, उसमें से आपको 50 वर्ड्स बोल रहा हूँ, क्योंकि आप एक देखो टास्क के अंदर ना एक इंट्रोडक्शन पार्ट होता है, एक कंक्लूजन पार्ट होता है, बीच में बॉडी पार्ट्स होते हैं। तो आप इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन से अगर आप सेंटेंस या लाइन्स उठा के रख लोगे और आप उसमें कनेक्टर्स लगा दोगे और उस वर्ड लाइन्स को विद ओनली वन फुल स्टॉप, और कोई साइन नहीं, जैसे एक्सक्लेमेशन मार्क ना हो, क्वेश्चन मार्क ना हो, इन्वर्टेड कॉमास ना हो, आप उसमें कॉमास का यूज करो और एक लास्ट में फुल स्टॉप का यूज करो। अगर US ऐसा लिखा था तो उसके बीच में फुल स्टॉप ना लगाएं, अदरवाइज आपको स्कोर नहीं मिलेगा। आप साफ सुथरा साफ साफ लिखें, आपको उसमें स्कोर मिलेगा, ठीक है। 50 to 60 वर्ड इसलिए बोला जाता है क्योंकि उसके अंदर अराउंड आप 80 to 90% कंटेंट कवर कर लेते हो जिसके बारे में वो ऊपर बात कर रहा है, इसलिए आपको 50 to 60 वर्ड बोला जाता है। इसलिए 50 to 60 वर्ड्स के बीच में लिखना चाहिए, ऐसे नहीं कि 50 to 60 वर्ड लिख दो क्योंकि यही लिमिट है। लिमिट आप 70 तक भी जा सकते हो, आप 40 तक लिख के भी आपका स्कोर पूरा पूरा आ सकता है, 30 पे भी आ सकता है, 20 पे भी आ सकता है। बट द थिंग इज कि आप वो कंटेंट कैसे उठा रहे हो, आप उन कंटेंट्स को कैसे ऐड कर रहे हो, इस बेसिस पे आपको स्कोर मिलता है। हाँ और आपने पूछा है कि कनेक्टर कौन कौन से यूज करने हैं। आप ओनली एंड के साथ भी इसको लिख सकते हो, एंड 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 लगा के, बट अगर आपको लगता है कि यार ऑल्दो वाला कनेक्टर से आपका सही लग रहा है तो यू यूज ऑल्दो वाला, दोनों में स्कोर आता है, कोई स्कोर का इशू नहीं है। फुल स्टॉप और कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर्स, कॉमास, अगर किसी कंट्री सिटी इंसान का नाम है तो उसको कैपिटल में लिखना है, यूनिवर्सिटी ऑफ डकोता है तो यूनिवर्सिटी का यू और डकोता का डी दोनों कैपिटल आएंगे, बट अगर अकेला यूनिवर्सिटी है तो वो छोटा आएगा, ठीक है। इंडिया, इंडियन, ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिकन, कैनेडियन, जितने भी नाम है सभी के साथ में कैपिटलाइजेशन होगा, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। हाँ यार SWT में ऑल दो लगा सकते हैं देवेंदर। गंगा गंगा का एग्ज़ाम है। ओके आई एम आई हैव एग्ज़ाम आफ्टर 2 डेज। फर्स्ट ऑफ ऑल ऑल द बेस्ट गंगा। अगर आपको कोई भी डाउट है, किसी भी टाइप की हेल्प चाहिए, अगर इस वीडियो में मैंने काफ़ी कुछ इंसाइट शेयर किया है, आप इसको देख लेना यार, अगर आपको किस टाइप में हेल्प चाहिए जस्ट लेट मी नो। अरुण कैन यू प्रोवाइड योर टेम्पलेट सर, SST और डिस्क्राइब में।
हाँ यार, अगर आपको टेम्पलेट चाहिए तो यार मैं कहाँ अपलोड करूँ इसको, जहाँ से आप सभी लोग ले सकते हो, या फिर आप व्हाट्सएप कर देना तो मैं वहाँ पे पर्सनली दे दूँगा। बट अगर आपको वैसे चाहिए तो यार मैं सोचता हूँ इसको कहीं पे अपलोड कर दूँ। हाँ, यूट्यूब के ना अब अपने अंदर यार कम्युनिटी पोस्ट भी आ गए, तो मैं वहाँ पे टेम्पलेट डाल दूंगा। ठीक है, अभी अपनी लाइव के बाद ना मैं वहाँ पे टेम्पलेट के स्क्रीनशॉट लेके, एक तो डिस्क्राइब इमेज का, रिटर्न लेक्चर का, और अपने राइटिंग का और लिसनिंग के, मैं टेम्पलेट्स वहाँ पे डाल दूंगा, तो आप लोग वहाँ से देख लेना आपको जो भी टेम्पलेट की जरूरत हो। ठीक है, हाँ जैसे भी आपको सही लगे। ऑल दो लगा सकते हैं स्टार्टिंग में, यस आप लगा सकते हैं। अरुण पांडे, कैन यू प्रोवाइड टेम्पलेट, हो गया। डू यू गिव ऑफलाइन क्लासेज इन? यस, आई हैव माई इंस्टीट्यूट पीटीपीएस, सेम नाम से ही इंस्टीट्यूट है मेरा, और ऑनलाइन क्लासेज, ऑफलाइन क्लासेज, जैसे मर्जी चलते फिरते क्लासेज, लाइव क्लासेज, आई गिव एवरीथिंग यार। ओके, वी कैन यूज विच एंड सो, यस पर्टिकुलरली गंगा, विच और सो यूज कर सकते हो, बट डब्ल्यू एच वर्ड के अंदर थोड़ा सा डाउट हो जाता है, क्योंकि आपको लास्ट में फिर क्वेश्चन मार्क लगाना पड़ता है, तो आपकी जो कोहरेंस और स्ट्रक्चर है, तो इस चीज, दो चीज के अंदर आपका स्कोर कट सकता है गंगा, अगर आप विच का यूज करते हो तो। ठीक है, तो थोड़ा सा ही डाउटफुल है, क्योंकि विच दो टाइप से होता है, एक तो जिसकी के लिए और एक क्वेश्चन मार्क किसकी के लिए, तो दोनों के हिसाब से अगर आपका सेंटेंस मोल्ड हो जाता है तो आपको कई बार स्कोर कट सकता है, जिसमें आप क्वेश्चन मार्क नहीं यूज कर रहे हो और सेंटेंस पूरा लिख रहे हो। तो आई वुड से कि यार इसको अवॉइड कर दो। ठीक है, लक्ष्य चौधरी, आई एम फ्रॉम राइस नगर, इट्स अ टाउन इन राजस्थान। ठीक है, वेरी गुड इवनिंग संजय जी, काफी लेट है आप, कोई बात नहीं, पर आए हैं, दर्शन दिए हैं, उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। ओके, सो आई गेस कि काफी डाउट्स क्लियर हुए हैं, और किसी का कोई डाउट है तो लेट्स यार टॉक अबाउट दैट, उसके बारे में भी बात करते हैं, अगर किसी का कोई डाउट रह गया तो। आई होप कि जो जो डाउट मैंने अभी क्लियर किए हैं आप लोगों के सारे समझ में आ रहे हैं, है ना, आ रहे हैं कि नहीं आ रहे यार? सो इट इज बेटर टू यूज एंड और सो, एंड वुड बी बेटर देन सो, बिकॉज व्हेन यू आर यूजिंग सो यू आर गिविंग रीजंस, बट समटाइम्स लाइन के बीच में ना रीजंस नहीं दिए होते, सीधी एक एक क्या बोलते हैं उसको, जनरल इंफॉर्मेशन दी होती है। ठीक है, तो जनरल इंफॉर्मेशन के अंदर, हाँ रिटन लेक्चर यार, हाँ रिटन लेक्चर के अंदर एक चीज बता देता हूँ, दो तरीके से रिटन लेक्चर होता है। फर्स्ट, रिटन लेक्चर का कंटेंट यार वो अच्छे से उठाना सीखो। ठीक है, जल्दबाजी मत करो, रिटन लेक्चर का कंटेंट उठाओ, जितने ज्यादा नाउन्स आप उठा सकते हो वो उठाओ, जितने ज्यादा वर्ड्स नॉर्मली उठा सकते हो वो उठाओ। रिटन लेक्चर प्ले करते हैं, कौन सा चलाएं, कौन सा चलाएं, एक से छह के बीच में कौन, पांच से पांच, एक से पांच, कौन सा चलाएं? देखो मैं फ्लुएंसी मेंटेन करके बताता हूँ। अरुण, इंडिया में पियर्सन टेस्ट सेंटर अवेलेबल है नेक्स्ट मंथ, इस मंथ भी अवेलेबल है, इसके इस मंथ की 27, 8 और 9 3 तारीख का भी खाली पड़ी है काफ़ी जगहों पर, इससे अलावा तो सारी भरी हुई है, और इंडिया में काफ़ी लोकेशंस पे अवेलेबल है। चलो 3 नंबर चलाते हैं, आई एम प्लेइंग इट ऑफ, आप लोग भी अपना अपना कॉन्टेंट लिखें। Ocean currents are driven by a range of sources: the wind, tides, and changes in water density, and the rotation of the earth. The topography of the ocean floor and the shoreline modifies those motions, causing currents to speed up, slow down, or change direction. Ocean currents fall into two main categories: surface currents and deep ocean currents. Surface currents control the motion of the top 10% of the ocean's water, while deep ocean currents mobilize the other 90%. Though they have different causes, surface and deep ocean currents influence each other in an intricate dance that keeps the entire ocean moving. Near the shore, surface currents are driven by both the wind and tides, which draw water back and forth as the water level falls and rises. Meanwhile, in the open ocean, wind is the major force behind surface currents. As wind blows over the ocean, it drags the top layers of water along with it. That moving water pulls on the layers underneath. देखो मैंने थोड़े से वर्ड लिखे हैं, जैसे 7-8 वर्ड है, अगर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है तो मैं इनको बोल के बता देता हूँ। द लेक्चर वॉज अबाउट ओशन करंट्स, देन ही डिस्कस्ड अबाउट विंड्स एंड टाइड्स, देन ही डिस्कस्ड अबाउट अर्थ एंड चेंज डायरेक्शन, देन ही डिस्कस्ड अबाउट सर्फेस करंट्स, देन शी डिस्कस्ड अबाउट डीप ओशन करंट, देन शी डिस्कस्ड अबाउट वाटर लेवल्स एंड फॉल्स एंड राइज,
Then she discussed about layers. Then she discussed about ocean currents and winds and tides. Then she discussed about earth change direction and surface current. Then she discussed about deep water current and water layers. Then she discussed about the layers and water levels, falls and rises. ठीक है, तो जो भी आपने कंटेंट यहाँ पे लिखा है उसको आप रिपीटेडली बोल सकते हो. अगर आपने थोड़ा लिखा, क्योंकि ये देखो ज़्यादा बड़ा नहीं था, तो आप इसमें थोड़ा भी लिख सकते थे. ठीक है, और अगर आपके पास मान लो कि कंटेंट, जैसे मेरे पास 8 से 10 कंटेंट लिखा हुआ है, अब इस कंटेंट को आप ना एक तो फैला के कॉपी के अंदर लिख देते हो कि आधा इधर आधा उधर आधा उधर, इसको ऐसे लाइन के अंदर लिखो ताकि आपको पता रहे कि आपने ये बोला ये बोला ये बोला. देन आप अगेन मूविंग टू द पार्ट, फिर उसको वापस से बोल रहे हो. अगर आपके पास कंटेंट कम है तो दिख रहे हैं ना यार, और आपके पास अगर कंटेंट ज़्यादा है तो आप उसको एक साथ में बोल सकते हो. अगर नहीं है प्लीज मेरी रिटेल लेक्चर उठा सकते. हाँ, अगर आपसे साफ बोला जाता है तो आप उठा सकते हो यार, ये आप देख लो. ठीक है, अगर आपकी फ्रेज, देखो आपने ना कॉपी के अंदर लिखना होता है और आपके पास मार्कर होता है और आप फ्रेज लिखने लगोगे ना, तो आप आगे का मोस्ट ऑफ कंटेंट आप मूव कर दोगे, आपका रह जाएगा. सो मैं कहूँगा कि यार आप नाउन टाइप में वर्ड उठाओ. जैसे कि मैंने अभी आपको वर्ड बोल के बताता हूँ मैंने क्या क्या उठाए थे. ओशन करंट्स, विंड्स, टाइड्स, अर्थ चेंज डायरेक्शन, सरफेस करंट, डीप ओशन करंट, वाटर लेवल, फॉल्स एंड राइजेस, लेयर्स. इतने से वर्ड्स थे, मैंने उनको एक बार बोला, देन आई रिपीटेड दोज, फिर मैंने दोबारा बोला, फिर रिपीटेड दोज. इस तरीके से मैंने इसको बोला था. ठीक है, तो इस तरीके से मैंने इसको बोला था एंड इट वेंट वेल. और आपके सामने स्कोर यार इस तरीके से बोलने से स्कोर आ रहा है. तो आई एम सेइंग कि आपके पास जो भी कंटेंट है, जिस तरीके से आप लिखते हो, पहले तो अपना मेंटेन करके रखो कि आप अपने वर्ड्स को क्लियर बोलते हो, क्लियर लिखते हो. अगर मैं यहाँ पे ओशन को देखो, जैसे अभी आपको दिख रहा होगा यार, है ना, दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या, हाँ दिख रहा है. अगर मैं इसको ऐसे लिखता इस टाइप से, दिख रहा है ओशन, ये अभी मैंने कचरा बनाया इधर, है ना. अगर मैं इसको ऐसे लिखता और फिर मैं इसको बोलने की ट्राई करता और 8-10 वर्ड कुछ ऐसे स्क्रीन पे या मेरी कॉपी पे लिखे होते, तो आई वुड डेफिनेटली मेक मिस्टेक. हाँ, ओशन, विंड, विंड टायर, तो इसके अंदर आपकी फ्लुएंसी और प्रोनंसिएशन दोनों इधर से उधर ना तहस नहस हो जाती है. सो आई वुड बी सेइंग साफ लिखो, चाहे वो आपका लेक्चर है या फिर आपका कोई भी समराइज स्पोकन टेक्स्ट है, तो इन दोनों के अंदर या फिर लिसनिंग के ब्लैंक के अंदर साफ साफ लिखो. आपके वर्ड्स बिल्कुल क्लियर आपको सामने लिखे होंगे ना, तो आपका स्कोर अच्छे से आएगा, क्योंकि आप उसको अच्छे से कर पाओगे. ठीक है, एक चीज़ और यार, क्या एक सेकंड माइंड में आई थी, आई फॉरगॉट, गिव मी मोमेंट गाइस. यार एक अच्छी सी चीज़ याद में आई थी. हाँ, इमेज, आज मेरे से किसी ने पूछा था, मैं वो इमेज आपको बता दूं कि उस इमेज में आपने क्या करना है, उस इमेज में, उस टाइप की इमेजेस में, व्हाट यू नीड टू डू गाइस. लेट्स सी कि आगे आगे करके देखते हैं ऐसी कोई इमेज है क्या. अरे यार सारे ग्राफ आ रहे हैं, इमेज कहाँ है. ओके गाइस, मान लो कि ये इमेज है पर ये जो लिखा हुआ है ना ये यहाँ पे अवेलेबल नहीं है. ठीक है, ऐसा अज्यूम कर लो कि इमेज है बट जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना वो अवेलेबल नहीं है. ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ ये डिजाइन सा बना हुआ है. अभी इस मौके पे आपने क्या करना है, अब मान लो मेरे पास ये मेंडेयर नेक सैंड एंड सिल्ट ऑक्सबो लेक, ठीक है, न्यू चैनल, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ यहाँ पे, सिर्फ ये फोटो दी हुई है. इस केस में स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो वही टेम्पलेट तो याद ही है बट लास्ट में कंटेंट वो दिमाग में लगा देते हैं कि हाँ ग्रास ट्री रोड ओके ऐसे ऐसे बोल देंगे. ठीक है, उन्होंने बहुत सारे कंटेंट ना दिमाग में रख लिए एंड दे वुड बी एबल टू स्पीक और उसको बोलने की ट्राई करेंगे. बट क्या होगा, जैसे ही आप बोलने लगोगे ना आप लाइक आपके माइंड में ना ये चीज़ एक्यूरेट नहीं रहेगी कि पहले क्या बोलना है बाद में क्या बोलना है. सो द इमेज इज अबाउट अ ट्री एंड रोड इस तरीके से यू वुड बी मेकिंग एरर्स. तो आपके पास शीट अवेलेबल रहेगी
तो आपको अगर कोई ऐसी इमेज आती है तो उसके अंदर आपने क्या करना है, 5 से 6 वर्ड अपने लिख लेने। जैसे कि मान लो इसमें क्या है, ग्रास, ग्रास लिखा। दूसरा क्या है, ट्रीज, ट्रीज लिखा। रोड, रोड लिखा। कर्व, क्योंकि कर्व है ना इसके अंदर, कर्व लिखा। ग्रीन, ग्रीन लिखा। और जो भी आपको लगता है कि इस टाइप के वर्ड्स की इसमें डिस्कशन हो रही है तो वो वर्ड्स लिख लो, ठीक है। अब वो वर्ड्स लिखने के बाद जैसे ही आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो, पूरा टेम्पलेट बोलना, लास्ट में अपने कंटेंट को ऐड कर देना। यू वुड बी गेटिंग डेफिनेटली लाइक 100% स्कोर इन योर इट्स डिस्क्राइब इमेज, अगर इस टाइप की इमेज आ जाती है तो। ऐसे नहीं कि आप हर किसी में अपने कॉपी उठा के और कंटेंट लिखने की स्टार्ट कर रहे हो, सभी में कंटेंट लिखा हुआ है। सर मोस्टली बारग्राफ फ्लोचार्ट, हाँ आते महेश यही है, बट कई बार क्या होता है स्टूडेंट के सामने अजीब सी इमेज आ जाती है, तो फिर वो क्योंकि एक तो है डस्टबिन वाली, ग्रीन डस्टबिन वाली जिसके साइड में पिज्जा लेफ्ट ओवर पड़ा है, ठीक है। और एक है आईज वाली जिसमें एक आंख की फोटो बनी हुई आती है, ठीक है, हाँ सर विदाउट कंटेंट वाली। तीसरी है एक पिज्जा की झुकी मीनार है, वो वाली एक आ जाती है। सो देर आर फ्यू इमेजेस, और एक मेमोरी वाली जिसमें 4-5 लोग बैठ के हंस रहे हैं ना, तो ऐसी इमेजेस है जिसके अंदर स्कोर आपका कटने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि आपकी उसमें फ्लुएंसी नहीं बनेगी, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि उसको बोलना कैसे है। ग्रीन बीन प्रोग्राम वाली इमेज, हाँ ये भी हो सकती है यार, मेरे को आइडिया नहीं है, आपने अच्छे से तैयारी की है यार, है ना। तो इज इट ईजी, इट इज ईजी टू गेट 50+, आई डोंट हैव टू मच कॉन्फिडेंस। You would get, Ganga, you would definitely get 50 to 60. I would say that you would be getting 60, more than 60 score in your PTE. And if you have any doubts regarding your things, आप एक बार अपना माइंडसेट बनाओ, 8 चीज़ें जो मैंने एक बार बता देता हूँ वापिस से, रीड अलाउड, रिपीट सेंटेंस, उसके बाद है अपना लिसनिंग फिल इन द ब्लैंक्स, हाईलाइट इनकरेक्ट वर्ड, डिक्टेशन, समराइज स्पोकन टेक्स्ट, रीडिंग एंड राइटिंग फिल इन द ब्लैंक्स, रीडिंग फिल इन द ब्लैंक्स। ये 8 चीज़ें हैं, इन 8 चीज़ों को घोल के और पी जाओ आराम से, फास्ट, स्लो, अप, डाउन, हर तरीके से इसको अलग अलग तरीके से करने की ट्राई करो। जहाँ पे भी डाउट आता है पूछो, अगर जो चीज़ में एरर आता है उस चीज़ पे थोड़ा सा वर्क करो एंड उसको क्लियर करो, बाकी की 12 चीज़ें आप चाहे छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। विच मॉडल इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इन पीटी? मॉडल, मॉडल कौन सा? ओके, मॉड्यूल की बात कर रहे हो अरुण, तो 2 मॉड्यूल है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट इज स्पीकिंग एंड लिसनिंग, उसके बाद आता है आपका रीडिंग, देन आता है आपका राइटिंग, ठीक है। तो मॉड्यूल वाइज तो ऐसे है, बट आई वुड से कि यार चारों इंपॉर्टेंट है, आई वुड नॉट डिस्क्रिमिनेट विद एनीवन, किसी भी मॉड्यूल से डिस्क्रिमिनेट नहीं करूँगा, बट आई वुड से कि यार आप इधर भी फोकस करो, इधर भी फोकस करो, बट स्पीकिंग और लिसनिंग जो आपका सैंडविच के ऊपर नीचे के पार्ट है ना, इनको अच्छे से बनाओ, बीच का मसाला तो फिर भी चला जाएगा, ये नहीं जाना चाहिए। तो यार स्पीकिंग और लिसनिंग ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको मैं स्कोर डिस्ट्रीब्यूट करके भी बता देता अगर अपने को बाकी चीज़ ना करनी होती तो, बट द थिंग इज यू हैव टू फोकस ऑन द थिंग्स विच आई हैव टोल्ड, कि जो 5-6 चीज़ें मैंने बताई, 8 चीज़ें जो मैंने बताई है, इस चीज़ को आपने फोकस करना है। ओके गाइस, इट्स योर टर्न नाउ, यू वुड बी डूइंग लिसनिंग फिल इन द ब्लैंक्स। जल्दी जल्दी अपनी नोटबुक निकालो और ब्लैंक्स अपने यहाँ पर लिखने स्टार्ट कर दो। 8 नंबर यहाँ से, हरमीट्स There have been hermits, also known as recluses, monks, misanthropes, ascetics, anchorites, swamis. At all times in recorded history, across all cultures. But there are really only 3 general reasons why people leave the world. Most do so for religious purposes, to forge a closer bond with a higher power. Jesus, Muhammad, and Buddha all spent significant time alone before introducing a new religion to the world. In Hindu philosophy, everyone ideally matures into a kind of hermit, and today at least 4 million people live as wandering holy men in India, surviving off the charity of strangers, having renounced all familial and material attachments. Other hermits opt out of civilization because of a hatred of what the world has become. Too much war, or environmental destruction, or crime, or consumerism.
Reading is difficult and I don't have time to practice because I have some. Okay, गंगा बताता हूँ, ये वाला ब्लैंक लिखने के बाद आपको बताता हूँ क्या करना है. टाइम खत्म हो, जल्दी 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 राइट लिख के बात किया. अरे निकल गया, निकल गया. एक स्पीड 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 बनानी पड़ेगी यार. आई गॉट एवरी लास्ट वाला भी मुझे क्राइम मिल गया था, इजी था, बट थोड़ा सा टाइम की वजह से इसको लिख नहीं पाया. मैं कुछ बताने लग गया था. अक्रॉस रिलीजियस आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई तो था ही नहीं यार, आइडियली था. आइडियली मेरे को रिलीजियस वाले में काफ़ी डाउट हुआ था. मैंने इसको विलेजियस विलेजियस लिखा था पहले, बट फिर मैंने इसको हाथों हाथ चेंज कर लिया था बिकॉज मैंने आगे पर्पस वर्ड पढ़ा, तो मैं कहा विलेजियस पर्पस तो कुछ नहीं होता और आगे मोहम्मद बुद्ध और इस तरीके की बात हुई थी, तो मैंने इसको जल्दी से रिलीजियस में कन्वर्ट कर लिया. फिर आइडली मुझे क्लियर सुन गया था. मटीरियल एंड क्राइम इट वॉज फाइन. ओके गंगा, एज यू आर सेइंग कि यार रीडिंग डिफिकल्ट है एंड यू डू नॉट हैव टाइम टू प्रैक्टिस रीडिंग, तो उसके अंदर आप क्या कर सकते हो यार, आप अपने रीड अलाउड बेस्ट कर लो. ठीक है, आपने रीड लाउड्स के साथ साथ हाईलाइट इनकरेक्ट वर्ड के अंदर एक भी गलत मत करके आना, बिल्कुल बेस्ट तरीके से करना. दो चीज़ें ये होगी. ठीक है, इसके अलावा अपने जो हाईलाइट करेक्ट समरी आती है जो एक नंबर की वहाँ पे होती है उसको भी अच्छे से करना. तीन चीज़ तो आपकी ये होगी. ठीक है, ये आपको अराउंड 45 नंबर इसमें दिलवा देगी. अब आपके जो रीडिंग के ब्लैंक्स है ना उसके अंदर आपको अराउंड 10 नंबर लेके आना है जो आप इजीली लेके आ सकते हो, क्योंकि इतना हार्ड नहीं आता वहाँ पर एग्ज़ाम. आपको ग्रामर का थोड़ा फोकस करना है. अगर आपको रीडिंग का पूरा पूरा समझना है तो मैंने इनिशियली जो शुरू शुरू में ना आज से 28 दिन पहले अब मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है लाइव की, तो प्लेलिस्ट में ऊपर ऊपर रीडिंग के लिए मैंने सारी डिटेल्स वहाँ पे दी हुई है. आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कि कैसे रीडिंग के अंदर ग्रामर का यूज़ करते हैं, कैसे कोलोकेशन, कैसे कॉन्टेक्स्ट का यूज़ करते हैं, वहाँ पर मैंने सब डिटेल से बताया हुआ है. तो आपको वो चीज़ मिल जाएगी. ठीक है, एक बार आप वो देख लेना, आपके काफ़ी डाउट्स उसके अंदर क्लियर हो जाएंगे. रीऑर्डर पैराग्राफ के भी मैंने वहाँ पे दिए हुए हैं. आई नो कि रीऑर्डर थोड़े से ट्रिकी होते हैं, बट मैंने वहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे ऐसी बताई हुई है जो आपको हेल्प कर सकती हैं, तो उस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देख लेना एक बार एंड आपके काफ़ी डाउट क्लियर हो जाएंगे. गंगा एंड डोंट वरी, यू वुड बी गेटिंग गुड स्कोर. डर के मत जाना यार, आपके पैसे लगे हैं, आपका एग्ज़ाम है, तो खुल के जाओ, अच्छे से एग्ज़ाम करो. जितना आता है ना सब वहाँ पे क्या बोलते हैं डिलीवर कर रहा हूँ. ठीक है, एंड डोंट वरी कौन कैसे बोल रहा है आस में, कौन कैसे कर रहा है पास में, अपने आप पे फोकस करो. यू वुड बी गेटिंग गुड स्कोर. एपीयूनी वेबसाइट कैसी है सर? मस्त है यार, अच्छी है. सारी वेबसाइट ही अच्छी है प्रैक्टिस करने के लिए, किसी पे भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है. ऐप यूनी पे कर लो, लैंग्वेज पे कर लो, या किसी के कोई पर्सनल सॉफ्टवेयर है उन पे कर लो. आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको तरीका पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कितने सेकंड में कितने वर्ड्स आपने लिखने हैं, कहाँ पे क्या टाइप करना है, कितने वर्ड्स लिमिट है, कौन से क्वेश्चन किस किस टाइप के हैं. ना ऐप यूनी वाले, ना आपके लैंग्वेज वाले, ना यूट्यूब वाले, आपके काम वही आएंगे जो आपने प्रैक्टिस किए हैं, जो आप ढंग से कर पा रहे हो, जहाँ पर आप भर पा रहे हो. तो उस तरीके से सारी वेबसाइट अच्छी हैं. ठीक है, वन मोर गाइस, वन मोर लिसनिंग ब्लैंक, गेट रेडी, हियर्स द वन. Now, it turns out when you've been stabbed with a sea urchin's spines and you're 2 days away from any medical help, the thing that you've got to do is, unfortunately, cook your hand. So you put it in water as hot as you can stand and you keep adding boiling water until you think you will go absolutely insane. Now, it worked. The hand itself did not work so well for several weeks after that, but eventually fine motor skills returned, all except for one spot. It stayed stiff and painful for weeks after the other things had gotten better. So it turned out I'd broken off a tip of the urchin spine in the joint itself, and that's why it wasn't getting better. And so the orthopedist says, you know, we should get this out.
Nothing too urgent, not emergency. So we scheduled a small surgery for a few weeks out on a Monday. And on the Friday before, I broke my pelvis in a horseback riding accident. Easy. काफी easy थी ना? वो तो क्या सर लिख के बताओ फिर मानेंगे easy थी या hard थी? अरे गलत लगा दिया. अरे आगे पीछे कर दिया. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 हैं क्या यार? कौन सा कुछ रह गया? रुको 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 रुको, बस लगाना पड़ेगा. एक्चुअली मोटर स्पीड स्टेड यार एक मैंने छोड़ दिया क्या? छह ही लिखे मैंने. 1, 2, 3 बीच में रहेगा. स्टिफ शेड्यूल्ड था. हाँ देवेंदर, रिपीट सेंटेंस रिपीट हो जाते हैं, डिक्टेशन भी रिपीट हो जाती है, लिसनिंग के ब्लैंक्स भी रिपीट हो जाते हैं. काफ़ी चीज़ें हैं, काफ़ी मटेरियल है जो रिपीट हो जाता है. डिक्टेशन तो ऑलमोस्ट हो ही जाती है मोस्ट ऑफ द टाइम. यार ये मैंने कैसे कैसे छोड़ दिया? हाय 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 हाय, ऐसे नहीं छोड़ सकते अपने. स्किल्स एडिंग राइडिंग शेड्यूल शेड्यूल्ड. मनप्रीत इडिन लगाया. शेड्यूल्ड शेड्यूल्ड. एक और करें क्या? वन मोर. यस वन मोर इज हियर. इस बार नहीं छोड़ेंगे. Ever wonder how you can feel a tiny change in the temperature, maybe only a degree? Feeling heat involves four different types of ion channels. These are little pores on the surface of cells made of proteins. They open and close, regulating the flow of charged particles, creating voltage differences. It all works out to make you feel warmth. But researchers couldn't understand how we can recognize tiny temperature changes with only four sensors. Now, new research, just published in the Journal of General Physiology, has shed some light on the heat. Scientists at UC Davis found that pieces of the four heat-related ion channels can reassemble to effectively form additional temporary channels, possibly hundreds of them. The work was done in cell cultures, so it needs to be confirmed in actual organisms, but all those additional channels could explain our temperature sensitivity. And because the cells with these ion channels are also involved in pain sensation, the work may be useful in future pain treatment research too. थोड़ा सा तेज था ना, बट अपनों ने सब चेक कर लिया. डिफरेंट वोल्टेज. नेक्स्ट वन इज लिस्ट, देन कैन के बाद है री. रीअसेंबल यार पता नहीं किस बारे में, दिमाग नहीं आ रही. कंफर्म्ड सेंसिटिविटी. सेंसिटिविटी पेन. सेंसिटिविटी कंफर्म्ड. रीअसेंबल मुझे लग ही रहा था. हाय अर्शगिल. अर्शगिल काफी दिनों के बाद पहली बार ही आए हो ना? काफी दिनों बाद यार. एक सारे जनों के बाज कहाँ से लगा के लाते हो? उड़ता बाज. 6 out of 7, not bad. We have performed well. ठीक है. ओके गाइस, एक डिक्टेशन और करते हैं फिर चलते हैं. ओके ओके ओके.
एक डिक्टेशन करेंगे देन आफ्टर यू विल बी लिविंग. His academic supervisor called in to see him last night. Tonight, his academic supervisor called him to see him last night. ऐसा कुछ है क्या? लिखो, अरे लिखो जल्दी जल्दी लिखो. इन ओके हिज एकेडमिक सुपरवाइजर कॉल्ड इन टू सी हिम लास्ट नाइट. 10 में से 8 एक और कौन सा गलत हो गया? सुपरवाइजर क्या गलत हो गया? SUPER ये तो मेरी स्पेलिंग है. SUPERVISOR ओके वाइजियर कर दिया ना वाइजियर. ओके गंगा यार इतना अच्छा तो लिखते हो गंगा, काहे को टेंशन ले रहे हो? आपका स्कोर आएगा 60+, डोंट वरी. एक और करेगा डिक्टेशन या चले एक और कर लेते फिर है ना, आप लोग कुछ बोलते ही नहीं तो फिर क्या दिक्कत है. एक और कर देते हैं, ये लो चला दी गई है. I went to the University of Bristol where I studied chemistry. अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा. आई वेंट टू ओके द यूनिवर्सिटी. अब मैंने यूनिवर्सिटी में यू कैपिटल क्यों किया? ऑफ क्योंकि इसने नाम बताया है यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिस्टल वेयर आई. अब मैंने आई कैपिटल क्यों लिखा है? क्योंकि आई हमेशा कैपिटल आता है जब अकेला होता है. केमिस्ट्री यहाँ पर आता है फुल स्टॉप. वांट नहीं गुरविंदर सर, आई वेंट. आई वेंट मैं गई थी. आई वेंट टू द यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिस्टल वेयर आई स्टडीड केमिस्ट्री. यही बोला ना उसने. व्हाट दैट व्हाट शी सेड. आई वेंट टू द यूनिवर्सिटी ऑफ डैश वेयर आई स्टडीड स्टडी. आई वॉन्ट. आप लोग नहीं समझ रहे, यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिस्टल उसने नाम बोला था यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिस्टल. तो यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी का नाम है तो आपको इसको कैपिटल करना पड़ेगा. समझ रहे हो? समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? समझो गाइस इस चीज़ को. वहाँ पर कोई नाम है, अगर आप उसको छोटा लिखोगे तो आपको नंबर भी छोटे मिलेंगे. ठीक है ये देख लिया होगा आंसर. तो आ जाते हैं अपने चाहिए कक्ष पे जहाँ पर अपना रूम है. वुड बी ओके सेइंग टाटा गुड बाय टू यू गाइस.
Okay, so that is all for today. We will be meeting on Monday because there would be a leave on Sunday. I want you guys to just do rest, understand yourself, take a break and give yourself a time to understand yourself ki aapko kya chahiye, kyon chahiye, kitna score chahiye, kahan jana hai, kyon jana hai, kis liye jana hai, kitna paisa lagega, kidhar lagega, kaise file lagani hai, sab kuch is ek Sunday ke andar aap manage kare. And have a deep sleep. Thank you so much for joining. Have a great night. Good night. Take care. Shab khair and enjoy your night. Good night, everyone.